अस्सलाम वालेकुम टीचर। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। आज हम बनाएंगे पेपर की मदद से डॉग। अच्छा, पेपर डॉग। यहाँ पर मैंने पेपर ले लिया है। अब हम इसे कैंची करेंगे। अच्छा, काट लेंगे। यस, कैंची की मदद से काट लेंगे। कैंची किधर गया? मुझे क्या पता। ए रे कैंची। अब हम इसे इस तरह काट देंगे। अच्छा, 2 पेपर्स बनाएंगे इसकी मदद से, फिर हम डॉग बनाएंगे। अच्छा, कौन भी तकार है इस पे? ग्लू। ग्लू भी तकार है इस पे। ग्लू या चिपकाने के लिए होता है। या बहुत से कैंची से मदद। ये एक काट लिया, अब दूसरे की बारी है। इस तरह ये तुम्हारे लिए छोटा सा एक्टिविटी हो जाएगा और तुम इसकी मदद से थोड़ा थोड़ा सीख लोगे। अच्छा, किस तरह बनाते हैं। ये रहा एक पेपर, ये रहा 2 पेपर। अब हम इसे इस तरह फोल्ड करेंगे। ये वाला हिस्सा इस हिस्से के साथ आकर इस तरह मिला दो। इस तरह सा। भाई मिला दो। अच्छी तरह से मिलवाओ। अब ये वाला हिस्सा इस तरह करो। ये वाला हिस्सा, ये जो यहाँ से तुमने इस तरह दिया है ना, ये थोड़ा सा अब यहाँ से बड़ा हो गया है। अब उसके ये जो अगला पार्ट है हम इसे काट लेंगे ताकि बराबर हो जाए, जैसे हो जाए। अच्छा, वाला हिस्सा ये लो। अब इसे इस तरह पकड़ो, इसे इस तरह करो, इस तरह। ये वाला हिस्सा इस तरह करो। दिखा दो यहाँ पर नए टीचर को। टीचर, yeah, just like this, make it like this, okay? yeah. अब यहाँ पर हम इसका किंग बनाएंगे। अच्छा, कम जरा ज्यादा, मुझे नहीं आता ऐसे। इस तरह करो ना। ये वाला इस तरह करोगे। अच्छा, ताकि ये फिर हम इसके ऊपर इसका नाक बनाए, इसकी आंखें बनाए। ठीक है, अब ग्लू ले आओ वहाँ से। यहाँ पर नहीं है तुम्हारा ग्लू? नहीं, वो हाथ तक गिर गया था। वो गिर गया था। ये मैंने बना लिया है इसकी नाक, ताकि वीडियो जल्दी से बन जाए। अच्छा, अब हम इस तरह इसको ग्लू लगाएंगे इसकी नाक को। हम इसे यहाँ पर लगाएंगे नाक को। यस, डॉग की नाक इस तरह होती है ना। या पहले इसको करते हैं, फिर इसको कर लेते हैं। हमने पहले इसको किया। खैर, अब ये दूसरा नाक लगाएंगे। दूसरा नाक भी लगाएंगे। एक एक के 2 इसको नोज बनाए, इसको भी नोज लगाएंगे और आंखें बनानी चाहिए तो इसका भी आंखें बनाएंगे। अच्छा, यस, ये अपने टीचर को वहाँ पर दिखाओ, इसकी नाक में आंखें बना दिए हैं। अच्छा, इसकी नाक। अब हम इसकी आंखें बनाएंगे। अच्छा, यहाँ पर इस तरह चिपकाएंगे। अच्छा, वाइट इस बाजू के पीछे ब्लैक लगाएंगे। इसके अंदर, पीछे नहीं, इसके अंदर। के अंदर तुम्हारी आंखें देखो वाइट है, उसके अंदर फिर ब्लैक है। यस, शो इट टू योर टीचर।
अब इसके अंदर क्या लगाएंगे? ब्लैक। ब्लैक। यस। जल्दी से। अब हम यहाँ पर इस तरह इसकी आंखें बनाएंगे। ये मैंने इसकी आंखें लगा दिया है। अब इसके अंदर ब्लैक, वाइट के अंदर Okay, teacher. yes. Here we go. अब इनके आंखें ही बनाएंगे हम सब। आंखों के अंदर जो ब्लैक कलर होता है वो बनाएंगे। शो योर टीचर। ये रही टीचर। ये भी। नो कंप्लीट नहीं। सब अब हम इनका डॉट कैसे करेंगे? इसमें तो डॉट भी आ जाते हैं यहाँ पे। वेट अ मिनट। वो हम बनाएंगे भी। ओह माय गॉड, मैंने इसकी ये नाक जो ये गलत लगाई है। अब लगाई है अच्छी। अब लगी बीते तो अब इसे निकालेंगे यहाँ। نك منتظر اثبت غلط مشان ये तुम कहते भी नहीं हो कि मॉम इसकी आंखें इसकी नाक गलत है। गलत है। तो घूमने नहीं। इनके दो आंखें भी यहाँ पे थे। तेरे इसका छोटा छोटा आंखें। छोटा आंखें। अब इनके लिप्स कैसे बनाएंगे हम सब? लिप कैसे बनाएंगे? लिप तो राइट है। टीचर इसकी आंखें और नाक बना लिया। अब लिप्स की बारी है। अच्छा मुंह को बंद करो कि वो खुश हो जाएगा। क्योंकि हमारे पास रेड कलर पेपर नहीं है, इसी वजह से हम इसकी मदद से व्हाइट पेपर की मदद से रेड करेंगे और से ऊपर रेड कलर करके इसे इसकी चोंच बनाएंगे। चोंच नहीं, सॉरी, लिप्स। यस। मैंने इसे तो इसको भी तो सिखा था स्कूल में। या Now it's time to gonna cut the paper. Yes. First of all, cut like this, okay? Okay. Don't cut the top of. Don't cut the top of the paper just like a square. Just gonna cut it like an oval shape, okay? Let me go color. No, wait a minute. Let me gonna make it Okay. perfect for you. Yeah. Like this. Yes. Now you should go. Its shape is like oval. Ovals. Like what? Ovals. Oval. Yeah. अब ये मैं कलर करूँ? Yes. अच्छा। इसमें तो सा गलत भी होता है। मेरी कॉपी कहाँ गई? कहाँ पे? यहाँ पर कॉपी है, इसके ऊपर रख कर कलर करो। शाबाश। तब तक मैं इसकी साइडों के साथ जो ये लगा हुआ है वो बनाऊंगी। अच्छा।
ट्रीट बना देंगे। डोडो जी उसका साथ बनाएंगे आप सब। Just gonna do like this. Yes. Now I've made it first one. Alright? Yes. Only the tongue is remaining, okay? Okay. ये रेड कलर मैंने तो कलर Yes, ये टंग हम इस तरह रेड कलर करेंगे अब क्योंकि दूसरा हमारे टंग पास दूसरा टंग इसे इस तरह से कलर करेंगे। Yes. अच्छा। Color it in front of your teacher, Muntazir Mehdi. Okay. In front of your teacher. Over here. Come. Okay. Let me gonna help you, alright? Yeah. Do it a little bit broad because it should gonna look like a red. Yeah, like your tongue. अब इसे Which color your tongue is? Red. Your tongue is in red color, yeah? Yeah. अब इस टंग को लिप मारेंगे लिपस्टिक और उसे वहाँ पे कैप्स करने हैं तो फिर वो लिपस्टिक नहीं, ग्लू ग्लू लगाकर चिपकाएंगे। चिपकाएंगे। यस। What did you learn from this activity? Yes. Do you learn how to make a dog? Yes. Within paper, yeah? Yes. Okay. अरे मैंने कौन को वाश किया है इसका सर? खोल लिया है? ब्लू। सॉरी मैंने बोला था खोल लिया है ब्लू को। यस मैंने बोला था मैंने इसे वाश किया थे। मैंने दान से उससे तो मैंने जा किया था। इसे उर्दू पे क्या कहते हैं? ग्लू नहीं, हम इसे अगर इंग्लिश में कहते हैं तो क्या होते? अब वो अपनी टीचर को दिखाओ। टीचर दूरदराज वीडियो शूट। मुझे याद आ गया था मैंने पहले इससे यस नो ये हमने पेपर की मदद से डॉग बना लिया है बिल्कुल उसी तरह जिस तरह आपने एक्टिविटी में दिखा लिया था। पेपर की मदद से हमने क्या बनाना सीखा? डॉग। से बाय बाय टीचर।